पौधे में खाद देने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो जब मैंने ये क्वेश्चन ना माली भैया से पूछा ना, तो उन्होंने भी जो तरीका मैं बताने जा रहा हूँ ना, उसको ही सबसे अच्छा बोला। तो चलिए जानते हैं कौन सा है वो तरीका। तो सबसे पहले जिस भी पौधे में आप खाद देना चाहते हो, उस पौधे की गमले की मिट्टी में हल्का सा मॉइस्चर यानी कि नमी होना चाहिए। अब खाद देने के लिए ना सबसे पहले आपको गमले की मिट्टी को लगभग 1 से 2 इंच तक निकाल लेना है। मिट्टी निकालने के बाद ना पौधे से दूरी पे यानी कि गमले के साइड से आपको खाद को दे देना है, जो भी खाद आप देना चाहते हो। खाद देने के बाद ना जो आपने मिट्टी निकाला था ना पहले, फिर से उसी मिट्टी से कर देना है कवर लगभग 1 से 2 इंच के एक लेयर से। उसके बाद आपको पौधे में दे देना है पानी। पानी देना जरूरी है सो डेट ना खाद जो आपने दिया है ना वो अपने काम स्टार्ट कर सके। अब आपको गमले को ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे उसे धूप लग सके। तो यही था पूरा प्रोसेस। वैसे आप भी इस तरीके से खाद देते हो क्या? तो कमेंट में यस लिख के बताइए।